दोस्तों, यह दादी सड़क पर एक छोटा सा संतरा का पेड़ लगाती है। फिर उसमें खूब सारा पानी डालती है। कुछ दिन बाद पेड़ बहुत बड़ा हो जाता है और उसके हजारों संतरा लग जाती है। फिर दादी शॉपिंग करने के लिए शहर जाती है। मौका पाते ही पीछे से शैतान तोता ट्रक लेकर आ जाता है और सारी संतरा को तोड़कर ट्रक में भरकर भाग जाता है। दादी आकर देखती है तो पेड़ पर एक भी संतरा नहीं बचे। फिर दादी पुलिस को फोन लगाती है। पुलिस आती है। फिर दादी पुलिस को उसकी सारी बात बताती है और पुलिस वाले तोता को ढूंढने लगते हैं। फिर तोता मिल जाता है और उसको अरेस्ट कर लेती है। हाथों में हथकड़ी पहना देती है। दादी बहुत खुश होती है, लेकिन तोता रोने लगता है क्योंकि आपने लाइक नहीं किया।